तो प्लांटेशन चैलेंज डे 4 में आज हम फिर एक प्लांट लगा रहे हैं जो मैंने अपने गार्डन से ही ये मतलब जब साफ़ करा था तब इसे निकाला था। तो आज मैं फिर एक सब्सक्राइबर के नाम पे एक प्लांट लगाना चाहता हूँ। डेली हम एक प्लांट लगाते हैं तो देश को हम हरा भरा करके रख सकते हैं और हम बहुत सारी बीमारियों से भी दूर बच सकते हैं। तो यदि आप भी अपने नाम का पेड़ लगाना चाहते हैं तो मेरे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं और मुझे शेयर लाइक कमेंट ज़रूर करें। थैंक यू।